एसी टेक्नीशियन की लाइफ का सच। हम जान पे खेल के ठंडक देते घर को, फिर भी बोलते सब भाई थोड़ा कम करो। हम जान पे खेल के काम करे रोज, फिर भी कहते जल्दी आओ देर मत करो। कोई दिन नहीं जब बिना जख्म के घर जाऊं, हाथ पे कट दिल में टेंशन लेकर सो जाऊं। फैमिली वेट करे पर टाइम ही नहीं मिलता, गैस महंगी पर पैसा वही पुराना मिलता। कस्टमर बोले भाई थोड़ा डिस्काउंट करो, अंदर से सोचूं खुद का बिल कौन भरेगा यार, बोलो मुंह पे मुस्कान पर दिमाग